तो ये कैपेसिटर इसमें फटा हुआ था, ये आप देख सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू आसिफ इन्वर्टर रिपेयरिंग वर्कशॉप। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको हम ये बताएंगे सिंगल कार्ड की IGBT बेस्ड टेक्नोलॉजी वेल्डिंग मशीन आई है हमारे पास, जिसको हमने इन्वेस्टिगेट किया है, देखा है। तो ये कैपेसिटर इसमें फटा हुआ था, ये आप देख सकते हैं। ये कैपेसिटर बर्न आउट हो चुका था। इसको बर्न आउट होने की वजह भी मैं आपको बता देता हूँ कि ये इनपुट वोल्टेज जब जो लीड के ऊपर यहाँ पे आ रहे होते हैं, वो जब अपनी लिमिट क्रॉस कर जाते हैं तो ये इस तरह का ब्लास्ट आपको नज़र आएगा। ये देखें, इसकी जो रेंज है वो 450 वोल्टेज है। और दूसरा ये है कि ये अगर वीक हो जाए, कंपोनेंट फेलियर भी इसका रीज़न हो सकती है। और दूसरा जो है ना वो इसकी रीज़न वोल्टेजेस बाज़ जो है ना कैपेसिटर बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात जो है ना ये बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। तो जब इसकी लिमिट ख़त्म हो जाती है तो उसमें ये मसाइल इस तरह के आ जाते हैं। तो अभी देखें, इसकी जगह पे हमने जो है नया कैपेसिटर इंस्टॉल कर दिया, ये आप देख सकते हैं। 315 वोल्ट और 680 UF। तो इसकी जो मैक्सिमम कैपेसिटी है वो 680 UF तक ये सपोर्ट कर सकता है। तो इसको हमने लगा दिया। अभी इसको हम पावर ऑन करेंगे और इसकी वेल्डिंग चेक करेंगे और आपके साथ इसकी डिटेल शेयर करेंगे। ये देख लें जी, इसको हमने पावर ऑन कर दिया है। और सीरीज़ के ऊपर जब ये इंडिकेशन बल्ब की आ रही होती है तो आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि इसके कैपेसिटर सही काम कर रहे हैं। तो अभी इसकी वेल्डिंग चेक करते हैं। ये देख लें, मैक्सिमम करंट के ऊपर चल रहा है। अभी ग्रेजुअली थोड़ा सा इसको हम स्लो करते हैं। तो माशाल्लाह बेहतरीन परफॉर्मेंस हो गई है और ज़बरदस्त काम कर रहा है। और इसकी कैपेसिटेंस जो है ना अभी बरकरार हो गई है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। रिपेयरिंग के वाले से कोई भी खिदमत है फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको ऑनलाइन भी और कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और इसके अलावा व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं। तो आपको इंशाल्लाह भरपूर ताउन किया जाएगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।